ಮಟ್ಟಿಗೆ ತತ್ವಜ್ಞಾನಿ ಯು ಪರಿವರ್ತನ ರೇಲಿ ಪೂರ್ವ ಬಿಹಾರ ಮೇ 26 ಜೂನ್ ಸೇ ಹಮ್ ಲೋಗೋ ನೇ ಶುರು ಕಿ ಹೈ ಛತ್ರಪತಿ ಸಾಹು ಜಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೆ ಜನ್ಮದಿನ ಸೇ ಯು ಪರಿವರ್ತನ ರೇಲಿ ಬಿಹಾರ ಕೆ 38 ಜಿಲ್ಲೆ 101 ಅನುಮಂಡಲ ಮೇ ಜಾಯೇಗಿ ಔರ್ ಉಸ್ಕಾ ಸಮಾಪನ 25 ಜುಲೈ ವೀರಾಂಗನಾ ಫುಲನ್ ದೇವಿ ಕೆ ಸಾಧಕ ದಿವಸ ಪರ್ ಹೋಗಾ. ಇಸ್ ಪರಿವರ್ತನ ರೇಲಿ ಕಾ ದೋ ಮುಖ್ಯ ಉದ್ದೇಶ ಹೈ. ಪಹಲಾ ಉದ್ದೇಶ ಯೇ ಹೈ ಕಿ ಹಮಾರೆ ದೇಶ ಮೇ ಜೋ ಸಮಸ್ಯಾಯೇ ಚಲ್ ರಹೀ ಹೈ, ಯಾ ಎಸ್ಸಿ ಎಸ್ಟಿ ಓಬಿಸಿ ಔರ್ ಮೈನಾರಿಟಿ ಕಿ ಜೋ ಸಮಸ್ಯಾಯೇ ಚಲ್ ರಹೀ ಹೈ, ವೋ ಸಮಸ್ಯಾಯೋ ಕೆ ನಿರ್ಮಾತಾ ಕೌನ್ ಹೈ ಯೇ ಭಾರತ ಕೆ ಅಖಬಾರ್ ಬತಾತೆ ನಹೀ ಹೈ, ಯೇ ಭಾರತ ಕೆ ಟಿವಿ ಚಾನಲ್ ಬತಾತೆ ನಹೀ ಹೈ ಕಿ ಹಮಾರೆ ಸಮಸ್ಯಾಯೋ ಕೆ ನಿರ್ಮಾತಾ ಕೌನ್ ಹೈ. ಇಸಿಲಿಯೇ ಹಮನೆ ಸೋಚಾ ಕಿ ಹಮಾರೆ ಮಹಾಪುರುಷೋ ಕಾ ವಿಚಾರ, ಹಮಾರೆ ಸಾಮಾಜಿಕ ಸಮಸ್ಯಾಯೋ ಕಾ ನಿರ್ಮಾತಾ ಕೌನ್ ಹೈ, ಜಬ್ ತಕ್ ಇಸ್ಕಿ ಪಹಚಾನ್ ಸಮಾಜ ಕೋ ನಹೀ ಹೋಗಿ ತಬ್ ತಕ್ ಸಮಾಜ ಉಸ್ಕೆ ಜಾನ್ಸೆ ಮೇ ಆತಾ ರಹೇಗಾ. ಇಲ್ಲಿ ಹಮನೆ ಸೋಚಾ ಅಗರ್ ಮೀಡಿಯಾ ಹಮಾರಿ ಬಾತ್ ಲೋಗೋ ತಕ್ ನಹೀ ಪಹುಂಚಾ ರಹಾ ಹೈ, ಟಿವಿ ಚಾನಲ್ ಹಮಾರಿ ಬಾತ್ ನಹೀ ಪಹುಂಚಾ ರಹಾ ಹೈ, ಭಾರತೀಯ ಅಖಬಾರ ಹಮಾರಿ ಬಾತ್ ನಹೀ ಪಹುಂಚಾ ರಹೇ ಹೈ, ತೋ ಹಮನೆ ಸೋಚಾ ಕಿ ಹಮ ಖುದ ಲೋಗೋ ಕೆ ಬೀಚ್ ಮೇ ಚಲೇ ಜಾಯೇಂಗೆ, ಕಹಾಂ ಕಹಾಂ ರೋಕೋಗೆ ಭಾಯಿ. ಔರ್ ಯೇ ಬಿಹಾರ ಮೇ ಹೀ ರೇಲಿ ನಹೀ ಹೋಗಿ, ಯೇ ಪೂರೇ ಬಿಹಾರ ಪೂರೇ ಭಾರತ ಮೇ ರೇಲಿ ಹೋಗಿ, ಇಸ್ಕೆ ಬಾದ್ 6 ಮಹೀನೆ ಕಿ ರೇಲಿ ಹೋಗಿ ಜೋ ಕನ್ಯಾ ಸೇ ಕಶ್ಮೀರ್ ತಕ್ ಹೋಗಿ, ಪೂರೇ 6 ಮಹೀನೆ ಕಿ ರೇಲಿ ನಾನ್ ಸ್ಟಾಪ್ ಹೋಗಿ ದೇಶ ಮೇ. ಔರ್ ಬಿಹಾರ ಕೆ 35,000 ಗಾಂವ ತಕ್ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಏಕ್ ಸಾಲ್ ಕೆ ಅಂದರ್ ಜಾಯೇಂಗೆ. ಚುನಾವ್ ಸೇ ಪಹಲೆ ಪಹಲೆ ಬಿಹಾರ ಕೆ 35,000 ಗಾಂವ ತಕ್ ಹಮಾರ ಸಂದೇಶ ಜರೂರ್ ಜಾಯೇಗಾ, ಔರ್ ಭಾರತ ಕೆ 6,00,000 ಗಾಂವ ತಕ್ ಪಹುಂಚಾನಾ ಚಾಹತೆ ಹಮ್ ಲೋಗ್, ಔರ್ 1 ಕರೋಡ್ ತಕ್ ಸಂದೇಶ ಪಹುಂಚಾನಾ ಚಾಹತೆ ಹೈ. ಯೇ ರೇಲಿ ಕಾ ಮುಖ್ಯ ಉದ್ದೇಶ ಹೈ. ಔರ್ ಕುಛ್ ಮಹತ್ವಪೂರ್ಣ ಬಾತೇ ಲೋಗೋ ನೇ ಬತಾಯಿ, ಕಾರ್ಯಕರ್ತಾವೋ ನೇ ಬತಾಯಿ, ಮೇ ವೋ ಬಾತೇ ರಿಪೀಟ್ ನಹೀ ಕರ್ನಾ ಚಾಹೂಂಗಾ. ಮೇ ಆಪ್ಕೋ ಕುಛ್ ಮಹತ್ವಪೂರ್ಣ ಬಾತೇ ಸಮಝಾನಾ ಚಾಹತಾ ಹೂಂ. ಜಿನ್ ಲೋಗೋ ಕಾ ಹಜಾರೋ ಸಾಲ ರಾಜ ಥಾ ಭಾರತ ಮೇ, ಉನ್ ಲೋಗೋ ಕಾ ಆಜ್ ಭೀ ವರ್ಚಸ್ವ ಹೈ ಭಾರತ ಮೇ, ಉನ್ ಲೋಗೋ ನೇ ಭಾರತ ಮೇ ಕಭಿ ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ಪೈದಾ ಕರ್ನೆ ನಹೀ ದಿಯಾ. ಆಧುನಿಕ ಭಾರತ ಮೇ ತಥಾಕಥಿತ ಆಜಾದಿ ಕೆ ಬಾದ್ ಭೀ ಉನ್ಹೋನೆ ಭಾರತ ಮೇ ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ಪೈದಾ ಕರ್ನೆ ನಹೀ ದಿಯಾ ಹೈ. ಸೇ ಪಹಲೆ ಭಾರತ ಮೇ ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ಥಾ ಜಿಸ್ಕಾ ನಾಮ ಥಾ ಮುಸ್ಲಿಂ ಲೀಗ್, ಓ ಮುಸ್ಲಿಂ ಲೀಗ್ ವಹಾಂ ಪರ್ ಚಲಿ ಗಯಿ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ. 33% ಮುಸ್ಲಿಂ ಔರ್ 22% ಎಸ್ಸಿ ಎಸ್ಟಿ ಕೆ ಲೋಗ್, ಅಗರ್ ಯೇ ದೋನೋ ಹೀ ಮಿಲ್ ಜಾಯ್ 56% ಹೋ ಜಾತಾ, ಔರ್ ಉಸ್ಮೇ ಓಬಿಸಿ ಮಿಲ್ ಜಾಯ್, ಔರ್ ಜೋ ಲೋಗ್ ಹಮಾರೆ ಪಾಸ್ ಹಮಾರೆ ಲೋಗೋ ಪರ್ ಮುಟ್ಟಿ ಪರ್ ಲೋಗ್ ರಾಜ್ ಕರ್ ರಹೇ ಹೈ, ಹಜಾರೋ ಸಾಲ ವೋ ಲೋಗ್ ರಾಜ್ ಕರ್ನೆ ಕಿ ಲಾಯಕ್ ನಹೀ ರಹತೇ, ಸಂಭವತಃ ಇಸಿಲಿಯೇ ಹೀ ಉನ್ ಲೋಗೋ ನೇ ಭಾರತ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ ಕಾ ವಿಭಾಜನ್ ಕಿಯಾ ಹೈ, ಬದನಾಮ ಮುಸಲ್ಮಾನೋ ಕೋ ಕಿಯಾ ಜಾತಾ ಹೈ, ಬದನಾಮ ಮುಸಲ್ಮಾನೋ ಕೋ ಕಿಯಾ ಜಾತಾ ಹೈ ಕಿ ಇನ್ಕಿ ವಜಹ ಸೇ ದೇಶ ವಿಭಾಜನ್ ಹುವಾ. ಮೇ ಆಂಕಡೆ ಬತಾ ರಹಾ ಹೂಂ, 33% ಮುಸ್ಲಿಂ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಲೋಗ್, 22.5% 1931 की जाति जनगणना के तहत बता रहा हूं, जिसको आप दलित आदिवासी कहते हो, 22.5 और 33.5 मिला दो 56 हो जाता है. और इसमें फिर ओबीसी पिछड़े वर्ग के लोगों को मिला दो तो भारत में उनका राज कभी नहीं प्रस्तावित होता, उन मनुवादियों का राज दोबारा नहीं आता, इसलिए उन्होंने अलग किया भारत पाकिस्तान को. ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ಮೇ ಮುಸ್ಲಿಂ ಲಿಖತಾ ನಹೀ ಪನಪನೆ ದಿಯಾ, ವಿರೋಧ ಪಕ್ಷ ಮೇ
सुभाष चंद्र बोस ने विरोध पक्ष में सुभाष चंद्र बोस ने एक बनाया, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया, उसको भी चलने नहीं दिया सुभाष चंद्र बोस को। और उसके बाद विरोध पक्ष ने डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर मैदान में थे शेड्यूल कास्ट फेडरेशन के तहत पहले चुनाव में ही बाबा साहब अंबेडकर ने पिछड़े वर्ग के लिए मुद्दा उठाया, पहले चुनाव में ही। तो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर पिछड़े वर्ग के लिए संविधान में प्रोसीजर किया था आर्टिकल 340 तीन के लिए आयोग बनाया जाए। अगर उन्होंने आयोग नहीं बनाया तो इस्तीफा दे दिया पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने 27 सितंबर 1951 में इस्तीफा दिया और 10 अक्टूबर 1951 को प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इस्तीफा दे दिया कि मैं कौन से कारणों से इस्तीफा दे रहा हूं। और मनवादियों ने समझ लिया कि डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर पिछड़े वर्ग को जागृत कर रहे हैं और अगर ये जागृत हो गया पिछड़ा वर्ग तो जैसा बाबा साहब अंबेडकर ने 24 अप्रैल को कहा था 1948 में लखनऊ में कि अगर ये लोग इकट्ठा हो जाते हैं, अगर SC ST OBC लोग इकट्ठा अगर आ गए तो भारत में गौरव मोलपंथ भी आपके जूते के फीते खोलेंगे और गर्व महसूस करेंगे, आपके जूते के फीते बांधने में प्राउड महसूस करेंगे। ये बात बाबा साहब अंबेडकर ने केवल कहा नहीं, पिछड़े वर्ग को जागृत भी करे थे, इस्तीफा भी दिया। और पहले चुनाव में ही मैं दावे के साथ कहता हूं भारत में कभी निष्पक्ष चुनाव नहीं हुआ है, अभी तक भारत में निष्पक्ष चुनाव नहीं हुआ है। भारत का पहला चुनाव 1952 में हुआ और पंडित जवाहरलाल नेहरू 2 सितंबर 1946 को भारत का प्रधानमंत्री बन गया। चुनाव से पहले भारत का प्रधानमंत्री बन गया और प्रधानमंत्री बनते ही पहले चुनाव में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 3% अपनी बिरादरी के लोगों को 60% टिकट देकर 47% चुनवाकर भारत की न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, प्रचार माध्यमों पर कब्जा कर लिया। पहले चुनाव में ही जाति का इस्तेमाल, पहले चुनाव में जाति का इस्तेमाल पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया। तुम हम लोगों पर जातिवाद का आरोप लगा रहे हो। और पहले चुनाव में ही डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को हरवाने के लिए काजरोलकर को 25,000 रुपया दिया पंडित जवाहरलाल नेहरू। उस समय चुनाव का मर्यादा सीमा कितनी थी खर्च करने की, 2,000, और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 25,000 रुपया दिया कि किसी भी स्थिति में अंबेडकर चुनाव नहीं जीतना चाहिए। जाति का इस्तेमाल हुआ, पैसे का इस्तेमाल हुआ, भ्रष्टाचार की नींव रखने वाले जिसको आप महान समाज सुधारक कहते हो, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भ्रष्टाचार की नींव रखा चुनावों में। और पहले चुनाव में बाबा साहब अंबेडकर ने चुनावी मैनिफेस्टो में पिछड़े वर्ग का मुद्दा उठाया कि अगर हम लोग जीतते हैं तो पिछड़े वर्ग के लिए आयोग बनाएंगे। और ये जो उन्होंने लगातार पिछड़े वर्ग को जोड़ने का काम कर रहे थे तो कालेलकर कमीशन बना दिया पिछड़े वर्ग को संतुष्ट करने के लिए। 29 जनवरी 1953 में कालेलकर कमीशन बना दिया, पिछड़े वर्ग के साथ धोखेबाजी हुई, अभी तक हो रही है पता ही नहीं चल रहा है। अभी 52% को आप माइनस कर दो तो 85 का फॉर्मूला खत्म हो जाता, उनका इस्तेमाल का फॉर्मूला खत्म हो जाता है।
इसलिए डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने पहले चुनाव के बाद 25 नवंबर 1952 मुंबई में कहा, शिवाजी पार्क मैदान में बाबा साहब अम्बेडकर ने बात कही कि अगर मजबूत लोकतंत्र चाहते हो तो दो शर्तें हैं, अगर भारत में मजबूत लोकतंत्र चाहते हो दो शर्तें हैं। पहली शर्त है कि मजबूत विरोध पक्ष होना चाहिए, एक शासक पक्ष एक विरोध पक्ष मजबूत होना चाहिए। दूसरी शर्त कि चुनाव पारदर्शी और निष्पक्ष होना चाहिए। 25 नवंबर 1952 जो अनुभव बाबा साहब अम्बेडकर को हो गया, इस्तीफा देने के बाद 10 अक्टूबर 1951 के बाद इस्तीफा देने के बाद कांग्रेस आरएसएस ने जनसंघ बनाया, फेक विरोध पक्ष। ये बात बाबा साहब अम्बेडकर को मालूम थी कि जनसंघ ही इन्हीं का विरोध पक्ष है, इस देश में लोकतंत्र बचने वाला नहीं है, इसी को तो आधार बनाकर ये बातें कही थी। फिर दोबारा चुनाव आया 57 में, उन्हें डर लगा कि दोबारा बाबा साहब अम्बेडकर मैनिफेस्टो में पिछड़े वर्ग का मुद्दा उठाएंगे। जनवरी 57 में चुनाव आने वाला था, 6 दिसंबर 1956 को बाबा साहब अम्बेडकर की हत्या हो जाती है और कांग्रेस ने आजादी के नाम पर 57 का चुनाव जीत लिया। लोगों को लगा कि चलो कांग्रेस ने हमको आजाद कर दिया है, आंख बंद करके ठप्पे लगाने का काम किया। 57 के चुनाव के बाद 62 का चुनाव आ रहा था तो उन्होंने भारत और चीन का युद्ध करवा दिया और चुनाव जीत गए। 64 में नेहरू चले गए, नेहरू की मृत्यु हुई, लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बन गए, उसको भी रास्ते से हटाया गया। अगर लाल बहादुर शास्त्री को रास्ते से नहीं हटाते इंदिरा का रास्ता कभी नहीं खुलता, हटा दिया उसको, अभी भी पीएम रिपोर्ट नहीं है। 62 के बाद 67 का चुनाव आया, भारत पाकिस्तान का युद्ध करवाया और 67 के बाद 72 का चुनाव आ रहा था 1971, 24 अप्रैल 1971 भारत बांग्लादेश का युद्ध हो गया, भारत बांग्लादेश का युद्ध हो गया। उसके बाद इंदिरा गांधी के विरोध में सीनियर नेता थे, विरोध किया, विद्रोह किया, इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लागू कर दी 24 जून 1975 को, इमरजेंसी लागू कर दी 74 को, जब राम नारायण आंदोलन चला रहे थे संपूर्ण क्रांति का, और जिस इमरजेंसी लागू की इंदिरा गांधी ने पूरे देश को मीडिया पर कब्जा कर लिया, सारी सरकारी संस्थाओं पर कब्जा हो गया, एकदम बाउंडेड कर दिया, उस इमरजेंसी को किसी ने तोड़ने का काम किया हो तो बिहार के लोगों ने उस इमरजेंसी को तोड़ने का काम किया था, और कांग्रेस को खत्म करने का किसी ने काम किया हो तो मैं दावे के साथ कहता हूं बिहार के लोगों ने पहले कांग्रेस खत्म की, उसके बाद उत्तर प्रदेश में कांशीराम साहब ने खत्म की और पूरे देश में कांग्रेस खत्म हुई। बिहार के लोग देश को रास्ता दिखाने वाले लोग हैं, बिहार के लोग राजनीतिक तौर पर जागृत है, वो आर्थिक रूप से कमजोर हो सकते हैं, लेकिन राजनीतिक चेतना राजनीतिक जागृति बिहार के लोगों में ज्यादा है पूरे भारत से, इस बात को कोई भी नकार नहीं सकता। आज इमरजेंसी लागू कर दिया है, अप्रत्यक्ष इमरजेंसी लागू है, सही बात लोगों तक नहीं पहुंचाए
राइट टू इंफॉर्मेशन में मांगा गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मीडिया को जाहिरात देने के लिए एडवर्टाइजमेंट करने के लिए कितना चार साल में खर्च किया, तो 5000 करोड़ मीडिया को 5000 करोड़ दिया गया है। मीडिया उसके विरोध में क्यों बोलेगा? इस मीडिया को 5000 करोड़ मिला है चार साल के अंदर, वो मीडिया उसके विरोध में छापने वाला है क्या? अमरजन आज पूरा का पूरा रनवे हो गया है इंदिरा गांधी की तरह, और प्रत्येक इमरजेंसी लागू हो गई है। इसीलिए मैं कहता हूं जिस तरह 75 में इमरजेंसी को तोड़ने का काम बिहार किया और वर्तमान भारत को बचाने के लिए पुनः बिहार के लोग इस काम को करेंगे और देश को दिशा देंगे, देश को दिशा देंगे। प्राचीन भारत में देश को दिशा देने का काम तथागत गौतम बुद्ध ने किया था, अरे देश को नहीं दुनिया को दिशा देने का काम किया था। आज बहुत सारे कंट्री लोग विदेश कंट्री है, बिहार के लोगों ने क्रांति की हुई है और उन्हें भरमाया जाता है, मिसगाइड किया जाता है। ये जो पिछड़े वर्ग के लोग जो नेता थे उनको लगा कि इंदिरा गांधी हो रहा, इंदिरा गांधी ने दोबारा सत्ता प्राप्त किया, मोरारजी देसाई चला गया मंडल के नाम पर लॉलीपॉप दिखाकर, और दोबारा इलेक्शन जीतने के लिए इमरजेंसी दोबारा इलेक्शन जीतने के लिए इंदिरा गांधी ने 80 से 85 के बीच में खालिस्तान वर्सेस हिंदुस्तान का नारा दे दिया कि पंजाब के लोग देश को तोड़ना चाहते हैं, देश की अखंडता खतरे में है, पहले देश को बचाना चाहिए, हिंदुस्तान के नाम पर वोट लेने का काम किया और सत्ता में आ गई और खालिस्तान की वजह से इंदिरा गांधी की हत्या हुई। फिर क्या हुआ? राजीव गांधी अपनी मां की सहानुभूति के नाम पर आ गया। हमारे लोग इमोशनल हो गए, बेचारे का बाप नहीं है और मां भी मर गई, क्या होगा इसका, चलो इसको वोट दे दो। राजीव गांधी आ गया, राजीव गांधी के विरोध में पिछड़े वर्ग के नेताओं ने वीपी सिंह को आगे किया, वीपी सिंह को आगे कर दिया। इसमें ना मंडल लागू हो रहा है ना हमारी समस्याओं का समाधान हो रहा है, वीपी सिंह को आगे बनाया और वीपी सिंह को बीजेपी ने सहयोग ले लिया वापस, और यहां से भारत की राजनीति टर्न हो रही है। 90 के बाद 95 का इलेक्शन जीतने के लिए उन्होंने एक राउंड बनाया डायरेक्टर, जो रामायण सीरियल बनाया 88 में चार साल राम मंदिर का रामायण का प्रचार किया रामानंद सागर ने, लोगों के मन और मस्तिष्क में राम मंदिर का मुद्दा फिट करने के लिए चार साल रामायण का मुद्दा चलाया गया इस देश में, घर घर रामायण पहुंचाया, और बाद में बीजेपी ने पिछड़े वर्ग को दबाने के लिए 16 नवंबर 1992 का मंडल कमीशन दबाने के लिए राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का मुद्दा खड़ा कर दिया। पिछड़ा वर्ग मुसलमानों के विरोध में भिड़ने का काम शुरू कर दिया, अपने अधिकारों की लड़ाई नहीं लड़ा और क्रिमिनल लागू कर दिया। वो 25 साल के बाद क्या हुआ है मालूम है? पिछड़े वर्ग के लोगों के साथ धोखेबाजी, 314 बच्चे आईएएस बनते रह गए 2015 में, यूपीएससी की एग्जाम पास करने वाले बच्चे क्रिमिनल से आउट हो गए, आधे भारत पर कनेक्टेड होते, आधे भारत पर कनेक्टेड होते। फिर 95 में 13 दिन की सरकार बनी अटल बिहारी की, फिर 13 महीने की बनी, फिर दोबारा चुनाव जीतने के लिए देश में कारगिल युद्ध हो गया, कारगिल युद्ध हो गया,
समय समय पर चुनाव जीतने के लिए जो लोग देश को खतरे में डाल देते हैं वो तुम्हारी समस्याओं के लिए काम करेंगे। तुम्हारी समस्या पर पर्दा डालने के लिए देश को खतरे में डाल देते हैं और चुनाव जीत जाते हैं। और हम लोगों को लगता है कि नहीं नहीं चुनाव तो हो रहा है, लोकतंत्र है। कौन सा लोकतंत्र है मैं बताना चाहता हूं। अरे जो हजारों साल के बाद अंग्रेजों ने हमें अधिकार दिया था वो भी इन लोगों ने छीन लिया, मनवादी लोगों ने। अंग्रेजों ने आपको अधिकार दिया संपत्ति रखने का, आज सारी संपत्ति हड़प हो रही है, भूमि अधिग्रहण के नाम पर किसान आत्महत्या कर रहे हैं, एसीजेड के नाम पर। अंग्रेजों ने इस देश में भूमि अधिग्रहण लाया 1874 में लाया कि आपकी जमीन सरकार तभी जब्त कर सकती है जब सरकार का कोई प्लांट हो। अगर रेलवे लाइन लगाना हो, अगर रोड बनाना है, हॉस्पिटल बनाना है, सरकारी काम के लिए आप जमीन आपकी ले सकती है सरकार। लेकिन आज ये लोग जमीने छीनने का काम कर रहे हैं, लाभ टाटा को, लाभ बिरला को, लाभ अंबानी को, लाभ अडानी को, और आदिवासी नहीं देते नंदीग्राम संगरूर में तो बोलते नक्सलाइट लोग है। अंग्रेजों ने अधिकार दिया छीन रहे हैं, अंग्रेजों ने पढ़ने लिखने का अधिकार दिया 1813 में अधिकार दिया, 1813 में अंग्रेजों ने लाड निकालने के सिस्टम के तहत अधिकार दिया। आज आपके बच्चों की पढ़ाई खत्म कर रहे हैं सरकारी स्कूल में, 8वीं तक बच्चे की परीक्षा लेने का नहीं, पास कर देने का खिचड़ी खिलाकर। जब परीक्षा ही नहीं होगी तो बच्चा पढ़ेगा नहीं। मैं 30-40 साल पहले देखा, अगर बच्चा फेल होता था ना तो बच्चे का बाप अपनी मां को डांटता था कि पूरा दिन घर पर हो, बच्चा फेल कैसे हो गया, पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे रही हो। अभी बंद हो गया, बच्चा पास हो जाता है बगैर परीक्षा के तो मां भी खुश, बाप भी खुश, बच्चा भी खुश। फिर 9वीं में आने के बाद बोर्ड की एग्जाम होती है और बच्चे को नाम लिखना तक नहीं आता, फिर फेल हो जाता है, ना पास होता है। फिर हमारे गांव जात के माँ बाप क्या सोचते हैं, चल बच्चा, चल बेटा तेरे नसीब में पढ़ाई नहीं होगी, चल काम पे लग जा, तेरे नसीब में पढ़ाई नहीं होगी, पढ़ना लिखना तेरे नसीब में नहीं होगा, चल काम पे लग जा। आपके बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है, खिलवाड़ सरकार नीतियां बना रही है। और अभी अगर इंजीनियर बनाना हो 15-20 लाख रुपया चाहिए, डॉक्टर बनाना हो 50 लाख रुपया चाहिए। अंग्रेजों ने अधिकार दिया था और वर्तमान छीन रहे, वर्तमान सरकार है वो मनवादी लोग सारा अधिकार छीन रहे हैं। अंग्रेजों ने आपको समानता का अधिकार दिया, इक्वालिटी की बोल लो, क्या आप सब कानून के सामने समान हो। अरे आदमी जाति के नाम पर मुख्यमंत्री को अगर आने नहीं देते मंदिरों में, अगर राष्ट्रपति का अपमान होता है तो समानता है क्या? अंग्रेजों ने कानून बनाया था, अंग्रेजों ने जाति जनगणना का कानून बनाया था कि किसकी कितनी संख्या है उसका उतना अधिकार होना चाहिए। 1871 में जाति जनगणना शुरू हो गई और अंग्रेजों के समय आपको वोट मिला था, अंग्रेजों के समय वोट का अधिकार मिला, वर्तमान मशीनों के माध्यम से वोट खत्म कर रहे हैं। पहले कागज था उसमें निशान देखकर आप ठप्पा मारते थे और मतमेटी भी डालते थे, अभी मशीन आ गया, बटन दबाया, वोट कहां चला गया पता ही नहीं। अंग्रेजों ने वोट का अधिकार दिया था, अंग्रेजों के समय में मिला है। तुम अंग्रेजों को विदेशी कहते हो, अरे उन्होंने ये अधिकार दिया, तुम उनसे सारा छीन रहे हो दिया हुआ अधिकार।
राज्य में हो तुम तो अंग्रेजों से भी ज्यादा खतरनाक हो इस देश में, अंग्रेजों से भी भारत के लिए खतरनाक तुम लोग हो। ये कांग्रेस ने 57 साल राज किया, 57 साल में गरीबी कम नहीं हुई, 83 करोड़ हो गए, 29 करोड़ भुखमरी के शिकार हो गए। दो वक्त का खाना नसीब नहीं होता तो फूड सिक्योरिटी एक्ट लाया कि कम से कम दो वक्त का खाना तो मिलना चाहिए। फूड सिक्योरिटी सोनिया गांधी लाया, इनको खाना नसीब नहीं हो रहा दो वक्त का, तो ये हाल हमारा किसने किया, ये हाल किसका, किसने किया हमारा? सरकार तुमने चलाई। कांग्रेस ने मुसलमानों के साथ बड़ा धोखा किया, 33% नौकरियों में थे, अभी 1.5% है। 70 कमीशन का आंकड़ा है, 70 कमीशन का आंकड़ा है। 6 साल से 14 साल के मुस्लिम बच्चे, 50% मुस्लिम बच्चों ने स्कूल के दरवाजे तक नहीं देखा, स्कूल के दरवाजे तक नहीं देखा। 25 साल के बच्चे को अंदर कर देते हैं, बेगुनाह बच्चे को अंदर कर दोगे, फिर 25 साल के बाद बोलते हैं ये निर्दोष है। अरे तो उसके बच्चों का भविष्य खत्म हो गया, एजुकेशन खत्म हो गया, क्या मतलब है निर्दोष होने का? कांग्रेस ने इतना सारा सत्यानाश कर दिया, लोग बीजेपी वर्तमान में दिखाई दे रही है, इसकी नींव और इसका आधार कांग्रेस ने तैयार करके दिया, याद रखना कांग्रेस ने तैयार करके दिया है। बाबरी में ताले किन्होंने लगवाए, मूर्तियां किन्होंने बिठवाई, ताले किन्होंने खुलवाए, बाबरी मस्जिद किसके समय गिरी? 92 के बाद ही तो बीजेपी मैदान में आई, 92 के बाद बीजेपी मैदान में आई है। और अब उन्होंने कांग्रेस के विरोध में बीजेपी लाया और पिछड़े वर्ग को धोखा दिया कि आपके आदमी को प्रधानमंत्री बना रहे हैं, और वो भी उतना उस्ताद, नरेंद्र मोदी भी उतना उस्ताद बड़ी बड़ी बातें करने में। ये मेरा 56 इंच का सीना है, यही कहा था ना, मैं तो खुलेआम कहता हूं, अगर नरेंद्र मोदी तेरा 56 इंच का सीना है तो एक बार, केवल एक बार कहकर दिखा कि देश में बैलेट पेपर से चुनाव हो जाए, आजा 56 इंच का सीना दिखाते, आजा 56 इंच का सीना दिखाते, एक बार बोल के दिखाओ। तुम कहते हो ना मैनेजमेंट गुरु अमित शाह है, मोदी की लहर है, मीडिया तुम्हारे पास है, सब कुछ तुम्हारे पास रहने दो, टाटा अंबानी अडानी का पैसा अरबों खरबों तुम्हारे पास रहने दो, एक बार 56 इंच का सेना दिखाकर कह दो कि बैलेट पेपर से चुनाव करवाने को तैयार है, बोल दो, दिखाते 56 इंच का सेना। और उस समय उन्होंने कहा काला धन आएगा, 15 लाख मिलेगा। अब यहां लोग 50-100 रुपये में वोट बेचकर आते हैं, उसको 15 लाख का लालच दिखा दिया, लोग खुश हो गए, मुफ्त में 15 लाख मिलेगा, 2 करोड़ नौकरियां मिलेगी। अब बोलते हैं नौकरियां नहीं है, कोई बात नहीं, पकोड़े बेचो, पकोड़े ही बेचना है तो बच्चे को ग्रेजुएट कराने की जरूरत है क्या? डिग्रियों की जरूरत है पकोड़े बेचने के लिए? कांग्रेस आरक्षण पर अमल नहीं किया, बीजेपी मंत्री आरक्षण होना ही नहीं चाहिए। जो कांग्रेस की नीतियां थी वही बीजेपी की नीतियां याद रखी। कांग्रेस ने एफडीआई लाया भारत में, मोदी ने 100% कर दिया। दुनिया भर में लाया, मोदी ने अमल कर दिया। मोदी ने केंद्र नहीं हटाया, जाति जनगणना नहीं हटाया, ये तो काम कांग्रेस भी कर रही थी। एजुकेशन हमारा छीना, बीजेपी भी वही काम कर रही है। इन सारी बातों पर ध्यान हटाने के लिए, उन मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए आप क्या करते हैं? हम लोगों को मुसलमानों के विरोध में गिरा देते हैं।
नव जिहाद गर्वाथी वंदे मातरम तेरे नमस्कार तुम हमको बुला देते हो। अरे चार साल में दीप का निकास करने वाला गौ मांस का निकास करने वाला भारत एशिया का नंबर एक देश बन गया नरेंद्र मोदी के समय बना है। तुम गाय के नाम पर हमको मरवाते हो और भारत में इधर से एक्सपोर्ट कर रहे हो एशिया का नंबर एक का देश बन गया है। तुम लोगों ने कहा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ नारा दिया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। चार साल में 1,10,223 महिला पर बलात्कार हुआ है। 1,52,000 अदालतों में केस पेंडिंग है जिन महिला पर बलात्कार हुआ 25,000-30,000 केस चल रहे हैं। बाकी महिलाओं का पैसा नहीं है केस लड़ने के लिए न्याय के लिए पैसा नहीं है उनके पास। पिछले साल 38,000 बलात्कार हुआ 19,000 नाबालिगों के ऊपर बलात्कार हुआ है। और आपने निर्भया योजना के तहत 5,000 करोड़ का बजट रखा महिला सुरक्षा के लिए 60% खर्च नहीं किया 40% खर्च हुआ अर्थात 5,000 का 40% 2,000 करोड़ खर्च किया। महिलाओं की सुरक्षा के लिए 2,000 करोड़ और गंगा की सफाई के लिए 4 साल में 20,000 करोड़। 5,18,228 किसानों ने आत्महत्या किया है क्योंकि किसान भूखे मरेगा तब जमीन बेचेगा ना। तुम टाटा किसानों पर कर्जा है 12,60,000 करोड़ वो तुम दे नहीं रहे हो और उद्योगपतियों को तुमने 2-3 साल में 17,15,000 माफ कर दिया। किसानों पर 12,60,000 करोड़ का कर्जा है सरकार नहीं दे रही है। उद्योगपतियों को 3 साल में 15,17,000 करोड़ माफ कर दिया है। अब उनको डर नहीं लग रहा है कि किसान हमको वोट नहीं देगा महिलाएं वोट नहीं देगी ओबीसी के लोग वोट नहीं देंगे आदिवासी वोट नहीं देंगे। कोई बात नहीं मशीन है ना वोटिंग मशीन है छीनने वाला मशीन लेके आए। जब कांतिराम साहब ने कहा कि वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा तो उनको डर लगा कि वोट तो इन लोगों का ज्यादा है फिर राज हमारा कैसे चलेगा। तो उन्होंने वोटिंग मशीन लाया। ये वोटिंग मशीनों को दुनिया के बहुत सारे देशों ने पाबंदी लगा दी। दुनिया के देश नहीं मानते वोटिंग मशीन को। जापान बंद कर दिया अमेरिका बंद कर दिया जर्मनी बंद कर दिया नेदरलैंड बंद कर दिया नॉर्वे बंद कर दिया यूक्रेन बंद कर दिया कैलिफोर्निया बंद कर दिया फ्रांस बंद कर दिया बहुत सारे देश जो भारत से कहीं गुना आगे है भारत से कहीं गुना विकसित देश है टेक्नोलॉजी में बंद कर दिया। और भारत की सुप्रीम कोर्ट ने कहा 8 अक्टूबर 2013 में कि ये मशीनों से निष्पक्ष चुनाव नहीं हो सकता। उसके बाद 14 का चुनाव हो गया लोकसभा का बिहार का हो गया उत्तर प्रदेश का हो गया गुजरात का हो गया महाराष्ट्र का हो गया। सुप्रीम कोर्ट की बात चुनाव आयोग ने ही मान रहा है। तो चुनाव आयोग जो अधिकारी होता है चीफ इलेक्शन कमीशन कमिश्नर जो होता है वो डायरेक्ट केंद्र सरकार नियुक्त करती है। वो एग्जाम देकर नहीं आता उठाकर केंद्र सरकार बना देती है। तो केंद्र सरकार के हित में फैसला करेगा। ये आपके साथ धोखेबाजी हो रही है बड़े पैमाने पर हो रही है इसलिए हमने ये मुद्दा निकाला। 1 करोड़ लोगों को तैयार करेंगे इसका स्टिकर बनाएंगे मोटरसाइकिलों में चिपकेंगे फोर व्हीलर में चिपकेगा हर घर में चिपकेगा गांव गांव घर घर तक स्टिकर चिपकाएंगे वोटिंग मशीन हटाओ बैलेट पेपर लाओ। आप भी आपके अपने गांव गांव तक ये मैसेज पहुंचाओगे
ये भारत के लोकतंत्र को बचाने का कार्यक्रम है। 1 करोड़ लोगों तक मैसेज पहुंचाएंगे और 1 करोड़ लोग ईवीएम का बंदोबस्त करेंगे। अगर चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं माना तो आप सुप्रीम कोर्ट को एक्शन लेना चाहिए। अगर सुप्रीम कोर्ट एक्शन नहीं ले रही है, हमारे मौलिक अधिकारों का रक्षण सुप्रीम कोर्ट भी नहीं कर रही है, तो 1 करोड़ लोग निश्चित तौर पर 15 लाख वोट है ईवीएम मशीनों के चुनाव प्रयाग 1 करोड़ लोगों को हम तैयार कर रहे हैं। और दावे के साथ कहते हैं जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। क्यों? हमारे भविष्य का सवाल है, हमारे आने वाले बच्चों के भविष्य का सवाल है, ये देश के लोकतंत्र को बचाने का सवाल है। इस मुहिम में आप लोग साथ सहयोग दोगे इस आशा और विश्वास के साथ मेरी बात समाप्त करता हूँ। आपने ध्यान से सुना है, इसके लिए धन्यवाद। जय हिंद।